हरे कृष्णा। जगतगुरु श्री प्रभुपाद की जय। 9 सितंबर, तुमने लिखा है कि तुम्हारा मार्ग बाधाओं से भरा है, कि तू वास्तव में कोई भी बाधा नहीं है। मैं उन सभी बाधाओं को लात मार सकता हूँ, बशर्ते तुम मेरा मार्गदर्शन स्वीकार करो। अपनी एक लात से मैं सभी बाधाओं को ठोकर मार सकता हूँ। कृष्णदास को पत्र, 9 सितंबर 1972। जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय। As soon as it comes to the point that he can lift the mountain, the world, the planet, then the doubt. That is samsaya. But actually, if you are advancing Krishna consciousness, you must be free from all doubts. You must know perfectly well what is Krishna. So that is also possible by devotional service. Just like Krishna says in the Bhagavad Gita, Bhaktyamam Abhijanati. If one wants to understand me perfectly, Krishna cannot be understood perfectly. But still, just to drive away our doubts, because we have got so many doubts. So, that doubts can be also dissipated. Bhaktya, by bhakti. How? Why not by knowledge? Because there are 3 ways. Karma, gyan, bhakti. By knowledge, scientific knowledge, Krishna cannot be known. Why bhakti? Why Krishna is prescribing bhakti? No. By knowledge, so-called knowledge, you cannot understand Krishna. Therefore, the so-called scientists, they are in doubts. It is not possible. If you think that I shall speculate through knowledge, I shall understand God, that is not possible. Because God is unlimited. Your knowledge is limited. How you can know God? Now, how the bhaktas, they are not scientists, not educated very much. How they can know? Yes, they can know. How? That is stated in the Bhagavad Gita. Tesam satat yuktanam bhajatam priti purvakam dadami buddhi yogam tam. Dadami buddhi yogam tam. Tam means and to him, whom? Bhajatam priti purvakam. Those who are engaged in devotional service with love and faith. Because God is within you. You haven't got to search out where is God. Ishara sarvabhutana riddhantastha. We have begun this chapter. Sinnatanga satata Krishna punna savana kirtana. You are sleeping. This boy. Sinnatanga satata Krishna punna savana kirtana. Anyone who is engaged in hearing about Krishna, to whom? To him. Not those who are sleeping. Those who are actually hearing. Sinnatang. Sinnatang means hearing, not sleeping. To such person, bhajatang, pritipurvakam, and engaged in devotional service, buddhi yogam dadamitam, I give intelligence. It doesn't require. If he's sincere, if he's actually a devotee, Krishna will help him. Guru Krishna Kripa. Guru is secondary. Another mercy of Krishna. Krishna is helping within and without. That without help is Guru. Krishna's representative. So Krishna is always ready to help us. And when Krishna is helping us, it is very easy to understand him. Therefore, a devotee is beyond all doubts.
beyond all doubts. There is no doubt. Not that blindly we are accepting Krishna as the Supreme Personality of God. No. We have got all our arguments, scientific, philosophical, anything. Then we accept Krishna. And that acceptance is nice. That is Uttamadhikari. Kanishtadhikari, Madhyamadhikari, and Uttamadhikari. There are three stages of devotees. Lower class, middle class, and first class. The first class devotee is without any doubt. The third class devotee is accepting. He's accepting, and here is God, that's all. But he has many doubts. The second class, he, although he has got doubts, he's accepting on the authority of Vedas. That is second class. And the first class, he knows perfectly well that here is God. That is the Sarva Sangshaya Chiddanti. They're beyond all doubts. Yes, Krishna, the Supreme Personality of God. Here is Krishna. In this temple, here is my Lord is standing. He has very kindly, mercifully has come to accept my service. And that is first class devotee. Just like Chaitanya Mahaprabhu. As soon as he saw Jagannath in the temple, immediately felt, here is my Lord. I was searching after. So there are stages. So those who are first class, here it is stated, Atobai Kavayo. Kavayo means first class. Atobai Kavayo Nityam. Perpetually, eternally. Bhaktim Paramayamuda. Devotional service. Transcendental Paramaya. The devotional service for the third class devotee, the devotional service is also third class. And the although third class, first class, second class we are distinguishing, it is not ordinary material first class. Even in the spiritual world there is such divisions. There is the same division, just like in the light, in the sunlight, there is division. The sun sign, the sun globe, and the sun god. There are three divisions. It is not that because you are in the sun sign, you know what is the sun globe or what is sun god. There is another stage. Similarly, just to become a devotee on the devotional service, there are stages. That is Kanishtadhikari, Madhyamadhikari. So Uttamadhikari, Uttamadhikari, first class, he is firmly convinced Krishna is the Supreme Personality of Godhead. Nobody can deviate. He can convert others to understand Krishna, that he is the Supreme Personality of Godhead. But nobody can convert him that Krishna is not God. That is not possible. That is first class. So here it is said, Atobai Kapayo Nittang Bhakti Paramayamuda Vasudevi Bhagavati. Therefore, those who are actually in the knowledge of Krishna consciousness, science of God, they firmly fixed up in the devotional service of Krishna, Vasudevi. Vasudevi Bhagavati. Then what about the third class? The third class also, if he stick to the devotional service according to the rules and regulation, Vasudevi Bhagavati Bhakti Yoga Niyajita. Niyajita means just began. Janayati Yasu Vairagyam Jnanam Chajada Hitakam. Then that devotional service to Vasudev Krishna will gradually help him how to become Vairagya. How to become detached with material attraction and how to acquire knowledge about Krishna
everything will come. So, for the Kanishtha Adhikari, we must stick to the principle, gradually everything will be revealed. Sevan Mukhi, hi jivado usam eva spurattada. In the beginning, because we have got blunt material senses, we cannot understand what is Krishna, what is Krishna's service. Atha Sri Krishna, what is Krishna's chanting of name? We are thinking that this is chanting just like we chant so many vibrations, this is also like that. We cannot understand. But if we take up all this devotional service in right earnestness to serve the Lord, then everything will be gradually revealed. That is the word. But if we become slack in following the rules and regulations, then we remain the third class. We cannot raise ourselves to the second class, first class position. Therefore, all doubts remain. This is the position. Thank you very much. हरे कृष्णा भगवद गीता अध्याय 3 श्लोक संख्या 27 प्रकृतेः क्रियमाणानि गुणैः कर्माणि सर्वशः अहंकार विमूढात्मा कर्ताहम् इति मन्यते। जीवात्मा अहंकार के प्रभाव से मोहग्रस्त होकर अपने आप को समस्त कर्मों का कर्ता मान बैठता है, जबकि वास्तव में वे प्रकृति के तीनों गुणों द्वारा संपन्न किए जाते हैं। तो भगवान यहां बता रहे हैं कि संसार चलता कैसे है। दो प्रकार के लोग होते हैं, एक भगवान के भक्त होते हैं, एक जो भगवान के भक्त नहीं होते। जो भगवान के भक्त नहीं होते वे इस अज्ञानता में कार्य करते हैं कि मैं करता हूं। उसको लगता है कि मैं बिजनेस कर रहा हूँ पैसा कमा रहा हूँ, मैं जॉब कर रहा हूँ पैसा कमा रहा हूँ, मैं मार्क्स ला रहा हूँ क्योंकि मैंने अच्छे से एग्जाम लिखा है। तो अगर ये बात सत्य है, अगर ये सत्य बात है, तो फिर ऐसा क्यों नहीं होता कि हर बार कोई व्यक्ति अच्छा करे। हर व्यक्ति हर समय अच्छा ही करना चाहता है, हर बिजनेसमैन हर डील में अच्छा पैसा कमाना चाहता है, हर स्टूडेंट हर बार रैंक वन आना चाहता है। क्यों नहीं आ पाता है? क्योंकि हम अकेले नहीं हैं जिसके कारण हमारा संसार चल रहा है, और भी फैक्टर्स हैं जो कार्य करते हैं। भक्त जो है भगवान का वो जानता है, वो भी मेहनत करता है, आलसी वो नहीं है। जो आलसी है वो भक्त नहीं है। अर्जुन आलसी थे, हनुमान जी आलसी थे। हनुमान जी को बोला गया जाओ सीता को खोज करो, गए महेंद्र पर्वत से सीधा छलांग लगाई श्रीलंका में, और वहां से पता लगा के वापस आ रहे, लंका भी जला के आए। थोड़े ना आलसी थे। भगवान के भक्त आलसी नहीं होते, सेवा करते, लेकिन दोनों में फर्क क्या है? दोनों ही तो काम में लगे पड़े हैं, दोनों कर्म कर रहे हैं। भगवान का भक्त है वह जानता है कि मैं कर्म कर रहा हूं, ये मेरा ड्यूटी है, फल जो है वो भगवान देंगे और हमारे कर्म देंगे। भगवान हमारे कर्मों द्वारा ही हमको फल देते हैं। अगर हम पूर्णतया भगवान की सेवा में लगते हैं तो कर्म कुछ भी हो, भगवान डायरेक्ट हमको भी फैसिलिटी दे सकते हैं। और कई बार ऐसा भी होता है भक्तों के साथ, क्योंकि ये प्रश्न उठेगा कि प्रभु जी अगर भगवान के भक्त भगवान की सेवा कर रहे तो उनको कष्ट क्यों मिलता है? दो कारण है। एक तो पूर्व जन्मों का हमारा पाप होता है। अभी तो चलो इस जन्म में भक्ति कर रहे हैं, लेकिन पहले का तो पाप है, तो उसको भगवान क्या करते हैं, भगवान उसको टाइम के हिसाब से जब देना है देते हैं, ताकि हम और भगवान पे निर्भर हो सके और भगवान के शरण में आ सके। और दूसरा कारण, भगवान भले कर्म ना हो भगवान फिर भी देते हैं। जैसे शुद्ध भक्त हैं, पांडव हैं, इनका क्या कर्म था? ये तो भगवान के निरंतर शुद्ध भक्त हैं, इनका तो कोई कर्म नहीं। भगवान इनको देते हैं शिक्षा देने के लिए संसार को, कि देखो ये मेरे भक्त हैं, इनको कष्ट मिला तो भी मुझे छोड़ के नहीं जाएंगे,
मुझ पे आरोप नहीं लगाएंगे। और जो अज्ञानी पुरुष होता है, जो अज्ञानी व्यक्ति होता है, वह सोचता है कि मैंने इतना भगवान का भक्ति किया, मुझे तो कष्ट मिला, तो वो छोड़ देता है भक्ति। या फिर दूसरों को देखता है जो भगवान की भक्ति करते हैं, उनको कष्ट मिलता है, तो फिर ये भक्ति नहीं करते। प्रकृति के तीन गुण कार्य करते हैं, भगवान यहाँ पे समझा रहे हैं। प्रकृति है क्रियमाणानि गुण कर्मणि सर्वशः। तीन गुण क्या है? सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण। जैसे आपने देखा है वो कठपुतली होती है, छोटी सी लकड़ी की बनी ना, तो उसको कैसे रस्सी से चलाता है उंगलियों से कलाकार, और वो फिर वो कठपुतली अपना हाथ पे, हमको वो नहीं दिखता कलाकार, हमको रस्सी भी नहीं दिखती, हमको दिखता है कि वो छोटा सा काष्ठ का पुतली, वो नाच रहा है, लेकिन उसको नचाया जा रहा है। जैसे आप मान लीजिए कोई टैक्सी में बैठे, आप टैक्सी में बैठते हैं, पीछे पैसेंजर बन गए, आगे टैक्सी ड्राइवर टैक्सी चलाता है, स्टेयरिंग किसके हाथ में है? टैक्सी ड्राइवर के हाथ में। चला कौन रहा है? वही चला रहा है, लेकिन कहाँ जाना है, कहाँ रुकना है, कहाँ लेफ्ट लेना है, कहाँ राइट लेना है, वो आप डिसाइड करते, वो टैक्सी ड्राइवर नहीं डिसाइड करता। अगर आपको स्टेशन से घर जाना है और आपको लगा कि चलो बीच में रुक के कुछ खरीदना है, सब्जी खरीदना है, कुछ खरीदना है, तो आप टैक्सी ड्राइवर को बोलोगे, रुक जाएगा, भले स्टेयरिंग उसके हाथ में। लेकिन अगर टैक्सी ड्राइवर सोचता है कि मैं करता हूं क्योंकि मैं चला रहा हूं, आप चला रहे हो लेकिन रिमोट कंट्रोल पीछे है। वैसे ही हम जिस गुण में होते हैं, अगर मैं सतोगुण में हूं तो सतोगुण ही कार्य करूंगा, रजोगुण से प्रभावित हो गया तो रजोगुण के कार्य करूंगा, अगर मैं तमोगुण में हूं तो तमोगुण ही कार्य करूंगा। तो फिर कोई पूछेगा हमारा इंडिपेंडेंस, हमारा आजादी क्या है? बहुत कम है, हमारी स्वतंत्रता बहुत कम है। तो हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि हमको सतोगुण में रहना है, कृष्ण की भक्ति करके हम सतोगुण में रह सकते हैं और धीरे धीरे और शुद्ध होकर और आगे जा सकते हैं। लेकिन अगर हम वो कर्म करेंगे, हम तमोगुणी लोगों के साथ रहेंगे, तमोगुणी एनवायरमेंट में रहेंगे, तो तमोगुण से ग्रसित होंगे। अगर आप सवेरे ब्रह्म मुहूर्त के पहले उठ जाते हैं और भक्ति करते हैं, जप करते हैं, गीता भागवत सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो फिर क्या होगा? आप सतोगुण में आगे बढ़ेंगे। अगर आप सवेरे 10 बजे सो के उठते हैं, जो कोई सोने का टाइम है, उठने का टाइम है, सोएंगे सवेरे 4 बजे, जब साधु लोग उठते हैं तब 4 बजे सोएंगे, फिर 10, 11, 12, 1, 2 तक सोते रहेंगे, फिर उठेंगे, तो फिर आप देखिएगा कभी लेट उठने में आलस लगती है, वो तमोगुण पकड़ लेता है। और रजोगुण में प्राय क्या होता है? मैं करता हूं, भाग रहे पढ़ने के लिए और बिजनेस करने के लिए और जॉब के लिए, इतना भाग रहे हैं कि 14-14 घंटे काम कर रहे हैं, मिलना तो आपके जीवन में उतना ही पैसा है जितना लिखा हुआ है। इसका मतलब नहीं कि ड्यूटी नहीं करना है, क्लियर जो है समझाया गया है हमारे आचार्य द्वारा, शास्त्रों द्वारा, कि 8 घंटा अपने शरीर को दीजिए, 6 घंटा सोना, 2 घंटा खाना नहाना, ये सब 8 घंटा जो है वो अपने व्यापार, पढ़ाई, अपने जॉब, इसको दीजिए, और 8 घंटा भक्ति के लिए दीजिए। 24 घंटे का ये फॉर्मूला बनाइए सक्सेस होगा। लेकिन आजकल क्या हो रहा है? सब भागा दौड़ी। एक्चुअली भागा दौड़ी संसार कर रहा है। अगर मैं चाहूं तो नहीं करना तो नहीं करूंगा, नहीं लेकिन मुझे महंगा वाला फोन चाहिए, महंगा वाला कंप्यूटर चाहिए, महंगा वाला कार चाहिए, बड़ा वाला घर चाहिए, हर साल नया पेंट होना चाहिए, फर्नीचर 6 महीने में चेंज होना चाहिए, तो फिर तो भागना पड़ेगा पैसा कमाने के लिए। तो फिर व्यक्ति सोचता है कि ठीक है मैं मेहनत करूंगा, लेकिन इस जीवन में क्या हो रहा है? हम प्रयास कर रहे हैं, कभी फल ज्यादा मिलता है, कभी कम मिलता है, कभी जितना प्रयास किया उतना मिलता है, हमारे हाथ में नहीं है, ये समझना चाहिए। और कभी कभी क्यों मिल जाता है पता है आपको? मेहनत करने से आपके जीवन में वो फल तो लिखा हुआ है, आपको जो रजोगुण है वो उसी तरफ आपको आगे लेके जाता है और हमने आपको फल मिल जाता है। और आप सोचते हो कि मैं इधर आया इसीलिए मुझे फल मिला, नहीं, आप आना जरूरी है आपको, आप नहीं आएंगे घर में बैठे रहेंगे तो फल वहां नहीं आएगा है? लेकिन आपको समझना चाहिए, हम सबको ये समझना चाहिए कि प्रकृति के 3 गुण हमें ले जा रहे हैं,
और जो मिलना है सुख भी दुख भी। अगर व्यक्ति सोचता है कि मैं करता हूँ, कोई भी दुनिया में कोई भी व्यक्ति सोचता है अगर मैं करता हूँ, मैं जो करूँगा उसको प्राप्त करूँगा फल को, तो फिर उसके जीवन में दुख क्यों आता है? क्योंकि दुख तो कोई लाना नहीं चाहता अपने घर में, दुख क्यों मिला उनको? तो अगर दुख मिल रहा है जीवन में तो हम करता नहीं है, तो समझना चाहिए कि मैं तो करता नहीं हूं, क्योंकि मैं तो दुख मांगने नहीं गया था, मैं तो दुख को प्राप्त करने के लिए मेहनत नहीं कर रहा हूं, फिर भी दुख मिला, मतलब मैं करता नहीं हूं। भगवान की अध्यक्षता में, मया अध्यक्षेन प्रकृति, भगवान की अध्यक्षता में प्रकृति कार्य करती है। प्रकृति तीन गुणों के द्वारा हमको कंट्रोल करती है, इसलिए हमको वही कर्म करने चाहिए जो हमारे लिए निर्धारित है, उसमें हम सतोगुण में रहेंगे, लालच कम होगा, लोभ कम होगा, काम कम होगा, क्रोध कम होगा, ये अनर्थ हमारे साइड हो जाएंगे। जीवन में जो सुख और आनंद की हम तलाश कर रहे हैं ना, वो तभी मिलेगा, अपने मेहनत से भागने से नहीं मिलेगा, निर्धारित दिशा में जाना पड़ेगा, और वो हम निर्धारित नहीं करते, वो शास्त्र निर्धारित करते, तब जाके हम आगे बढ़ेंगे तो सुख और आनंद को प्राप्त कर पाएंगे, न कि अहंकार से। अहंकार से सिर्फ दुख मिलेगा, इसलिए भगवान बोलते हैं अहंकार विमूढ़ आत्मा, मूढ़ मतलब जो अज्ञानी मूर्ख होता है, विमूढ़ स्पेशल हायर डिग्री का अज्ञानी है, क्यों सोचता है कि मैं करता हूं, तो रोक के दिखाइए, इतनी गर्मी हो रही है उसको रोक के दिखाइए, बारिश बहुत ज्यादा होती है उसको कम करके दिखाइए, कहीं अकाल पड़ रहा है वहां बारिश करा के दिखाइए, ये युद्ध जो हो रहे हैं दुनिया के इसको रोक के दिखाइए, दुनिया की बड़ी बड़ी ताकत युद्ध रोकने के पीछे पड़ी, नहीं रोक पाई। और बोलते हैं हम इस समाज के, हम इस दुनिया के कर्ता धरता है, आप एक छोटा सा दो देशों का युद्ध नहीं रोक पा रहे हो, अनाज की कमी हो रही है दुनिया में, अभी हमने सुना कि फूड क्राइसिस हो रहा है, खाने का नहीं है, देश जो है कर्जे में डूब रहे हैं, कौन बचा पा रहा है इनको? कोई नहीं, इतना हरिकेन आता है, इतना सुनामी आता है, कुछ वैज्ञानिक सोचते हैं सुनामी आएगा हम लोग कॉन्क्रीट की वॉल बना देंगे समुन्द्र के पास और सुनामी नहीं जाएगा। अहंकारी व्यक्ति जो भी हो ना सोचता है कि मैं करता हूं, तो उसको इतना पूछ लीजिए कि आपके जीवन में दुख क्यों है, छोटा सा चीज। कोई व्यक्ति बोले मैं करता हूं, आप उसको बोलिए कि तुम 72 घंटे मत सो, तो उसका दिमाग घूम जाएगा, 24 घंटे में हालत खराब हो जाएगी, मत खाओ मत पियो, बाथरूम मत जाओ, देखें क्या करता है, तब समझ में आना चाहिए, ये ज्ञान मिलना चाहिए हमारे अनुभव से कि भगवान प्रकृति के द्वारा कर रहे हैं, इसीलिए मुझे भगवान का उपदेश मानते हुए वैसे ही कर्म करने चाहिए, तब मुझे सुख और आनंद की प्राप्ति होगी। हरे कृष्ण। गौर गौर नित्याय गौर।